हेलो डियर चिल्ड्रन। तो मैम आ गई है वापस आज एक नई चीज के साथ। तो हम आज देखेंगे कि वो नई चीज क्या है। सो लास्ट वीडियो में आपको याद है हमने वॉवल्स किए थे, वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। सो वी हैव 5 वॉवल्स A E I O U, राइट। सो हमने वॉवल्स के साउंड भी किए थे, रिमेम्बर? वेरी गुड। सो आज हम बात करेंगे फैमिलीज के बारे में। तो जो हमारे वॉवल्स होते हैं उनकी फैमिलीज भी होती हैं। अब आप अपनी स्क्रीन के सामने देखिए, यहाँ पे 2 लेटर्स लिखे हैं ना, A एंड D। ये 2 अल्फाबेट्स हैं। जब ये अलग अलग थे तो ये A एंड D थे, लेकिन अभी क्या हो गया है, ये पास पास आ गए हैं और क्या बन गए हैं, एक फैमिली बन गए हैं, राइट। तो इस फैमिली को क्या कहते हैं, एड। एड फैमिली। इसका साउंड क्या है, एड, एड, एड। ए का साउंड क्या होता है, ए। डी का साउंड क्या होता है, ड, ए ड, एड। सारे बच्चे मैम के साथ रिपीट करेंगे, ए ड, एड, ए ड, एड। वेरी गुड। सो आज हम जिस चीज के बारे में बात कर रहे हैं वो है एड फैमिली। सो पेरेंट्स, हम बच्चों को एक पैटर्न में वर्ड्स को रीड करना सिखा रहे हैं। सो वी आर फॉलोइंग फोनिक्स। हम फोनिक्स फॉलो कर रहे हैं। तो आप बच्चों को वैसे ही सिखाएं जैसे हम उन्हें सिखा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल इस वीडियो में आपको क्लैरिटी मिलेगी। सो चिल्ड्रन, हु इज दिस? यस, ही इज डैडी, राइट। ये क्या है, हमारे डैडी। दिस इज द पिक्चर ऑफ डैडी। सो डैडी को हम डैड भी कहते हैं, वी कॉल इट डैड, राइट। सो डैड कैसे बोलेंगे, ड ए ड, डैड। मैम ने आपको सारे अल्फाबेट्स के फोनिक्स बताए हैं। तो जब भी आप अब बुक रीड करना शुरू करेंगे तो कोई इसको डीएडी डैड नहीं बोलेगा, ऐसे तो कोई नहीं बोलेगा। बिकॉज अगर हम ऐसे बोलेंगे तो ये वर्ड क्या हो जाएगा, बहुत सैड हो जाएगा। हमें अपने वर्ड को सैड करना है क्या, नहीं। तो कोई भी बच्चा इसको डीएडी डैड नहीं बोलेगा, अदरवाइज ये रॉन्ग हो जाएगा। तो बच्चों, हमें कैसे बोलना है, ड ए ड, डैड, ड ए ड, डैड। अब ये सेकंड पिक्चर देखते हैं। ये किसकी पिक्चर है, ये एक बच्चे की पिक्चर है। और एक बच्चे को हम एक और वर्ड से जानते हैं जिसे हम बोलते हैं लैड। तो लैड कैसे बोलेंगे हम, ल ए ड, लैड। एल का साउंड क्या है, ल। ए का साउंड क्या है, ए। डी का साउंड क्या है, ड, ल ए ड, लैड। ये क्या है बच्चा, ल ए ड, लैड। जैसे आप सब लैड्स है ना, वैसे ही एक लैड है, ल ए ड, लैड। वेरी गुड। अब नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। ये बेबी क्या है, ये बेबी तो बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है ना। तो ये बेबी क्या है, ये बेबी है सैड। इट इज अ सैड बेबी, राइट। तो सैड कैसे कहते हैं, एस का साउंड क्या होता है, स। ए का साउंड ए, डी का साउंड ड, स ए ड, सैड। कैसे बोलेंगे सारे बच्चे, स ए ड, सैड। वन मोर टाइम विद मैम, स ए ड, सैड। वेरी गुड। अब ये गर्ल को देखेंगे कि गर्ल कैसी लग रही है, बहुत ज्यादा गुस्से में है। जब कोई बहुत ज्यादा गुस्से में, हम क्या बोलते हैं उसको, हम बोलते हैं शी इज मैड, ही इज मैड। मैड मतलब गुस्सा, गुस्से में होना, राइट। सो म का साउंड, एम का साउंड क्या है, म। ए का साउंड ए, डी का साउंड ड। तो कैसे बोलेंगे, म ए ड, मैड, म ए ड, मैड।
वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड। फिर से बोलेंगे मैम के साथ, म ए ड, मैड, म ए ड, मैड। वेरी वेरी गुड। अब एक लास्ट वर्ड हमको और सीखना है, ये क्या है? यस, दिस इज अ राइटिंग पैड। राइटिंग पैड यूज करते हैं ना घर में मम्मा डैडी, अगर उनको कोई भी चीज लिखनी है, कहीं पे कुछ रिकॉर्ड करना है। आप लोग भी लिखते हैं स्कूल में राइटिंग पैड्स में, राइट? सो दिस इज कॉल्ड एज अ पैड। तो प का साउंड, पी का साउंड क्या है? प। ए का साउंड ए, डी का साउंड ड, प ए ड, पैड, प ए ड, पैड। वेरी गुड बच्चा। मैम के साथ वन मोर टाइम, प ए ड, पैड, प ए ड, पैड। लेट्स रिवाइज वन मोर टाइम, ड ए ड, डैड, ड ए ड, डैड, ल ए ड, लैड, ल ए ड, लैड, स ए ड, सैड, स ए ड, सैड, म ए ड, मैड, म ए ड, मैड, प ए ड, पैड, प ए ड, पैड। वेरी गुड बच्चस। सो पेरेंट्स, दिस इज अ पोएम जिसमें बच्चे इन सारे वर्ड्स का यूज देख सकते हैं। सो लाइक वी हैव ऑलरेडी सेंट यू दी साइट वर्ड्स। सो इसमें और भी ज़्यादा साइट वर्ड्स हैं जो भी हमने बच्चों को नहीं सिखाए हैं। सो probably we'll do this rhyme in another video also, but let them sing this rhyme in this chapter. So this is the sound of vowel A, and what are we doing today? We are doing family add, a d, a d, a d, add. So अब सब रिपीट करेंगे, स add sad, स add sad, स add sad. I am not sad. L add lad, l add lad, l add lad. The lad is not m add mad. D add dad, d add dad, d add dad. My d add dad with a p add pad. Very good बच्चास। इस वाले राइम में वी हैव सीन सम न्यू साइट वर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल, आपको आई पता है, एम पता है, इज पता है, अ पता है, बट द न्यू साइट वर्ड्स आर नॉट एंड विद। आपको माई भी पता है। सो इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल लर्न अबाउट मोर साइट वर्ड्स, एंड उस दिन यू विल बी एबल टू रीड इट योरसेल्फ। सो समटाइम बच्चा ऐसा होता है ना कि मम्मा डैडी बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं, है ना, और वो आपके लिए कोई स्टोरी बुक होती है लेकिन पढ़ नहीं पाते हैं। तो अब हमको मम्मा डैडी की हेल्प नहीं चाहिए बिल्कुल भी। हम बिग बच्चे हो गए, नहीं, हम तो बिग बिग बच्चे हो गए। हम अपनी बुक्स अपने आप पढ़ सकते हैं, है ना। हम तो बड़े बड़े बच्चे हो गए हैं, अब हम कोई छोटे बच्चे थोड़ी हैं। तो अब आप अपनी बुक खोलेंगे और साउंड्स के तरीके से वर्ड्स को पढ़ने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, इस वाली पोएम में फर्स्ट वर्ड क्या है? स एड, सैड। और लास्ट वर्ड क्या है? प एड, पैड। राइट? वेरी गुड बच्चास।